अस्सलाम वालेकुम। मक्की ट्रेडर्स मोबाइल पार्ट्स पर आ चुकी है सुगुन की सप्लाई 3005 PM। पिछले वीक में हमारे पास ये ख़त्म हो चुकी थी और कंटिन्यू लोग हमसे पूछ रहे थे कि ये सप्लाई मंगवा के दें, तो हम लोगों ने भरपूर स्टॉक मंगवा लिया है। और जिन लोगों ने ये पहले से ख़रीदी हुई है तो वो हमें इसके बारे में कमेंट्स करके बताएं कि ये उनका कैसा एक्सपीरियंस रहा है। और इसके अलावा भी हमारे पास सनशाइन में P2 Pro का भी स्टॉक आ चुका है। जगह कम होने की वजह से उसको इधर नहीं लगाया है, लेकिन अगर आपको वो भी चाहिए हो तो वो भी हमारे पास से मिल जाएगी। भरपूर स्टॉक है। अभी ऑर्डर करें हमारी वेबसाइट MakkiGSM.com पर या हमारे व्हाट्सएप नंबर 0310174822 पर। अस्सलाम वालेकुम।